अरे बहू बेटा क्या हुआ? हाँ? अरे अरे उठिए टप्पू के पापा, ये बहू रो रही है। बेटा क्या हुआ? अरे क्या हुआ? क्यों रो रही हो बेटा? क्या किया तूने दया? अरे मैंने कुछ नहीं किया, बहुत डर गई लगता है। क्या हुआ बेटा? अरे क्या हुआ बहू? क्यों रो रही हो? ए भाई, ए जेठिया, क्या हुआ? छोटी बहू को डांटा क्या तूने? अरे बापूजी, मैं तो यहाँ चुपचाप सो रहा था, ये दया ने मुझे उठाया तब मैं उठा हूँ। बेटा शांत हो जाओ, बताओ तो सही क्या हुआ है।